नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी विद सौरभ में। दोस्तों, आज जो ग्रुप डी का मॉक टेस्ट चल रहा है उस टेस्ट सीरीज़ का आज ये तीसरा सेट है। दोस्तों, अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को हिट कर लीजिए। आज की वीडियो में दोस्तों साइंस और करंट अफेयर से लेकर 15 क्वेश्चन का एक महत्वपूर्ण टेस्ट बनाया गया है। इस टेस्ट में आपको टारगेट 12 क्वेश्चन का रख के चलना है कि आपको 15 में से 12 सही करना है और 15 क्वेश्चन अलग अलग टॉपिक से हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? पहला क्वेश्चन है कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है। इसके ऑप्शंस क्या है देख लेते हैं। इसका पहला ऑप्शन है फाइकोलॉजी, दूसरा है वायरोलॉजी, तीसरा है माइकोलॉजी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? टेस्ट देने की प्रक्रिया आप तो जानते हैं कि पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, आप उत्तर अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा। इसके बाद हम उत्तर बताएंगे, आपकी चेक हो जाएगी और अंत में आप हमें अपने क्वेश्चन सही उत्तर को काउंट करके कमेंट बॉक्स में जाकर हमको बताएंगे कितना क्वेश्चन आपका सही हुआ। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है माइकोलॉजी। और फाइकोलॉजी के बारे में थोड़ा सा बता दें। फाइकोलॉजी जो है वो शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है और वायरोलॉजी विषाणुओं को अध्ययन को कहा जाता है। किसके? विषाणुओं को। ठीक, देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है। दोस्तों दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? ऑप्शंस क्या है इसके? पहला ऑप्शन है किलोमीटर, दूसरा है मील, तीसरा है प्रकाश वर्ष और चौथा है पारसिक। दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है पारसिक। ठीक दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन है करंट अफेयर से है, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है। दोस्तों इसके ऑप्शन देख लेते हैं। इसका ऑप्शन क्या है? पहला ए ऑप्शन है जेम्स क्विंसी, बी है बिल गेट्स और सी है सत्या नाडेला और डी है जैक डॉर्सी। इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों? इसका सही उत्तर है सत्या नाडेला। कुछ लोगों को डाउट हुआ होगा कि बिल गेट्स जो हैं माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं। ठीक दोस्तों, जैक डॉर्सी के बारे में कहाँ किस चीज़ के सीईओ हैं? ये है ट्विटर के। ठीक दोस्तों, जैक डॉर्सी जो है वो ट्विटर के सीईओ हैं। जेम्स क्विंसी कोका कोला के सीईओ हैं। ठीक है दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सकता है 15 क्वेश्चन में आपके एग्जाम में कोई एक दो आ जाए। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है मोस्ट इम्पॉर्टेंट साइंस का है, टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है। दोस्तों इसके ऑप्शंस क्या है? पहला ऑप्शन है टेनिन के कारण, दूसरा है एलाइसिन, तीसरा है लाइकोपिन, चौथा है एंथोसाइनिन। दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है लाइकोपिन। ठीक दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो है पीएच मान से रिलेटेड है। देखते हैं क्वेश्चन, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है। इसके ऑप्शंस क्या है? 7.0, 6.5, 9.0 या 2.4। इसका क्या होता है सही उत्तर दोस्तों? इसका सही उत्तर है 2.4। दोस्तों 7 जो होता है वो वाटर का होता है, वाटर उदासीन होता है और आप अगर 7 से ऊपर जब जाते हैं, 7 से ऊपर जो आएगा वो क्षारीय मान हो जाएगा और 7 से नीचे के मान जो होंगे वो अम्लीय होंगे। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। छठा क्वेश्चन है लौंग प्राप्त होता है किससे। दोस्तों ये पूछा गया क्वेश्चन, काफ़ी बार पूछा जाता है। इसका ऑप्शंस क्या है दोस्तों? इसका पहला ऑप्शन है जड़ से, दूसरा है तने से, तीसरा है फल से और चौथा है पुष्प कलिका से। किससे दोस्तों? पुष्प कलिका से। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर है पुष्प कलिका से। जो लौंग प्राप्त होता है वो पुष्प कलिका होती है। ठीक दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, द्रव्य का अपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। ये यंत्र के बारे में पूछा गया है, एक क्वेश्चन जरूर आ रहा है ग्रुप डी में। इस टॉपिक को काफ़ी अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा। चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन। द्रव्य का अपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। इसके ऑप्शंस क्या है दोस्तों? इसका पहला ऑप्शन है हाइग्रोमीटर, दूसरा है हाइड्रोमीटर, तीसरा है रेन गेज से और चौथा है ऑडोमीटर से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। इसका सही उत्तर होगा हाइड्रोमीटर से। ठीक दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा हाइड्रोमीटर। ओडोमीटर जो है वो ध्वनि से संबंधित है, इसको आप ध्यान रखेंगे। ओडोमीटर ध्वनि से संबंधित है। ठीक, और रेन गेज जो है वर्षा का मापक है। किसका? वर्षा का। और हाइग्रोमीटर जो है वो अपेक्षिक आर्द्रता मापता है। हाइग्रोमीटर आर्द्रता मापी है। ठीक, इसको ध्यान देंगे। हाइग्रो और हाइड्रो में आपको कन्फ्यूजन हो सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 8वां क्वेश्चन है इसरो की स्थापना कब हुई। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया है
इसके विकल्प क्या हैं, इसके ऑप्शन हैं, पहला ए है 1970 में, बी है 1994 में, सी है 1872 में और डी है 1969 में। तो इसमें सही उत्तर क्या है दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा 1969 में। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 9वां क्वेश्चन है, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है। दोस्तों विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है, इसके ऑप्शंस क्या है, पहला ऑप्शन है रेटिनॉल, दूसरा है थायमिन, तीसरा है टेकोफेराल और चौथा है कैल्सीफेराल। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर है थायमिन। रेटिनॉल जो है दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम है और टेकोफेराल जो है वो विटामिन ई का है और कैल्सीफेराल विटामिन डी का है। ये नाम भी आप याद कर लिए, रासायनिक नाम भी पूछ ले रहा है कभी कभी ग्रुप डी में। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 10वां क्वेश्चन है, कैल्शियम का परमाणु क्रमांक कितना है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों, पीरियोडिक टेबल से कोई न कोई एक क्वेश्चन पूछ रहा है। अगर आपको 30 तक पीरियोडिक टेबल के मान नहीं याद है तो आप उसको याद कर लीजिए, क्योंकि 30 तक के हमेशा पूछा जाता है। देखते हैं इसके ऑप्शंस क्या है दोस्तों। पहला ऑप्शन है ए है 20 और बी ऑप्शन 22, सी 15 और डी 16। निम्न में से कौन सा इसका परमाणु क्रमांक है। इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों, इसका सही उत्तर है 20। कैल्शियम की जो परमाणु क्रमांक होती है वो 20 होती है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है। शरीर की जो सबसे बड़ी हड्डी है कौन सी है। इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। इसका पहला ऑप्शन है स्टेपिस, दूसरा है फीमर और तीसरा है कशेरुक और चौथा है कपाल हड्डी। इसमें से कौन सा उत्तर सही है दोस्तों, इसका ऑप्शन बी सही है, फीमर। फीमर जो आपके जांग में पाई जाती है, जांग की हड्डी फीमर होती है, वो सबसे बड़ी हड्डी होती है आपके शरीर की। और सबसे छोटी अगर पूछे तो क्या हो जाएगा, स्टेपिस। स्टेपिस आपके कान की हड्डी होती है जो शरीर की सबसे छोटी हड्डी मानी जाती है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी करंट अफेयर से है। कौन सा क्वेश्चन है, यह है सड़क सुरक्षा अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है। ठीक है दोस्तों, इसके ऑप्शन देख लेते हैं। इसका पहला ऑप्शन है अमिताभ बच्चन, दूसरा है प्रियंका चोपड़ा, तीसरा है अक्षय कुमार और चौथा है शाहिद कपूर। दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी ध्यान से करिएगा, हो सकता है आपका ये क्वेश्चन गलत हो जाए। काफ़ी लोगों का पिछली बार गलत हुआ था, पिछले एग्जाम में भी आया था ये क्वेश्चन। तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों, इसका सही उत्तर है अक्षय कुमार। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 13 नंबर, अदिश राशि कौन सी है। निम्न में से अदिश राशि कौन सी है। इसके ऑप्शंस क्या है दोस्तों, देख लेते हैं ऑप्शन इसके। पहला ऑप्शन है ऊर्जा, दूसरा है विस्थापन, तीसरा है त्वरण और चौथा है संवेग। तो कौन सा इसमें से अदिश है दोस्तों, इसमें से अदिश है, सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन ए। ऊर्जा जो है एक अदिश राशि है। अगर ये आपको नहीं आता दोस्तों, एक छोटी सी ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ। इसमें होता ये है कि अगर जो वर्ड दिया जा रहा है, जैसे विस्थापन, संवेग, त्वरण या ऊर्जा, इन सब में अगर दोस्तों देख लीजिए वह शब्द आया है, जैसे त्वरण में वह आया है, संवेग में वह आया है, विस्थापन में वह आया है, तो ये सदिश राशियाँ होती हैं। और जिसमें वह ना आए तो वो अदिश राशि होती है। एक आध दो अपवाद को छोड़कर बाकी सब पे नियम आपका फॉलो करेगा, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। इसके ऑप्शंस क्या है दोस्तों, देख लेते हैं इसके ऑप्शंस। पहला ऑप्शन है वाष्पीकरण, दूसरा है हिमीकरण और तीसरा है पिघलना और चौथा है ऊर्ध्वपातन। इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। इसका सही उत्तर है ऊर्ध्वपातन। अगर कोई ठोस वस्तु जो है वो सीधे वाष्प में परिवर्तित होती है तो वो प्रक्रिया कहलाती है ऊर्ध्वपातन। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गोबर गैस का आविष्कार किसने किया था। ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। गोबर गैस संयंत्र जो होता है उसका आविष्कार किसने किया था। इसके ऑप्शंस क्या है, ए सीबी देसाई, बी सीबी पास्कल और सी रॉबर्ट विल्हेम और डी गीगर ने। तो इसमें से कौन सा उत्तर सही है दोस्तों, इसका सही उत्तर है सीबी देसाई। ठीक दोस्तों, अगर आपका टेस्ट कंप्लीट हो गया दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में जाइए और वहाँ पर टाइप कीजिए आपके कितने क्वेश्चन सही हुए वो हमको बताइए, जिससे आप एनालिसिस निकाल सके तो आपकी रैंक क्या हुई। ठीक दोस्तों, अब दोस्तों आज का प्रश्न है आपके लिए कि सामान्य मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है। इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में जाकर हमको बताना है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।